Hello students, how are you all? I hope you all are fit and fine and enjoyed the Diwali holidays nicely. Students, on your screen you can see chapter 1, writing about writing. This chapter is from semester 2 textbook. I hope you all have got your copy of English semester 2 textbook. So let's start the first chapter, writing about writing. Here in activity 1, a part is taken from The Adventures of Tom Sawyer, written by Mark Twain. And the name of that part is Strong Desire, Wise Action. Okay, so before starting the chapter, let me give you some introduction of this story. Here, this is the story of Tom Sawyer himself. And Tom Sawyer is Mark Twain only. Means Tom Sawyer is, Mark Twain is the pen name of Tom Sawyer. Okay. Here, the adventure of Tom Sawyer is given. And the title, Strong Desire, Wise Action. How? It is fulfilled in this story that we will see. Before starting the chapter, let's discuss the characters of the story. The main character is Tom. And Tom is living with Aunt Polly. Aunt Polly. Tom is living with Aunt Polly. Okay. And some more names are there. One more character is there. His name is Jim. His name is Jim, who worked for the Aunt Polly's family. Then the next character is Ben Rogers. Maybe he is the friend of Tom. So many other names we will also come across. Huck, Ben, and two or three more characters we will see. But the main characters are Tom, Aunt Polly, Jim, Ben, etc. Okay, now let's start with the story. Tom is living with Aunt Polly. Maybe Tom is his nephew and living with Aunt Polly. And Aunt Polly is out from her house and she has given some work to Tom. She has given the work of painting the fence to Tom. And Tom, maybe the plot is like that Tom, on Friday evening, Tom has created so many mischiefs. And as a punishment, Aunt Polly has given the work to Tom to paint the whole fence. So it is a part of the punishment only. Because Saturday Sunday is off to Tom, and Aunt Polly wants Tom to be engaged in some work. So she has given this work to Tom. Saturday morning came. All summer world was bright and fresh and full of life. Now it is which day? Saturday, and time is morning. Saturday morning, and the season is summer. And in this summer season, the world was bright and fresh and full of life. Full of life means lively. The world was lively. The world was exciting, full of excitement. Tom appeared in front of the house with a big brush. In front of the house with paint and a big brush. Tom appeared in front of the house with paint and a big brush. Now Tom entered. Tom appeared in front of the house of Aunt Polly with paint and a big brush in his hand. He looked at the fence and all joy left him. He looked at the fence and all joy left him means he became sad. Why he became sad?
because after watching, after looking the fence, he realized that the fence is too long and high for him to paint. A deep sadness settled upon his heart and he became very sad. His heart was covered with a deep sadness. Why? Because the fence was long and high. He wet the brush and moved it along the top board. But he took the brush, wet, dipped in the color and moved it along the top board of the fence. He did it again. बार बार उसने ये काम किया, ब्रश डुबोता. आप लोगों ने देखा होगा पेंट होता है तो किस तरह से वो लोग ब्रश डुबोते हैं कलर में और फिर लेकर उसे कलर करते. डिड इट अगेन. ही लुक्ड एट व्हाट ही हैड डन. आफ्टर डूइंग सम ऑफ द पार्ट ही लुक्ड एट द पार्ट ही पेंटेड. द पेंटेड पार्ट वॉज वेरी वेरी स्मॉल. बट वॉट ही ऑब्जर्व्ड दैट the part he painted was very small. The whole fence was very large. A big part of the fence was remaining to paint. Okay, so the whole fence was very large. He sat down. He felt that he could not continue because he was not feeling well. In painting the fence, he was not happy in the work. So he felt that he could not continue. He was feeling very boring. Jim, a boy who worked for family. Jim. Okay, I told you, Jim was a servant. Jim was a boy who worked for the family of Aunt Polly. Jim came through the gate. And he was going to get water and he was singing happily. He came through the gate of the house and he was going to get water and he was singing happily. Tom said, Jim, I will get the water if you will paint. Now Tom offered Jim that he would get the water if Jim would paint. Jim said, no, I must get the water. But Jim refused to paint. He wanted to get the water only. Are you afraid of Aunt Polly? Why you have refused? Tom asked. Are you afraid of Aunt Polly? She won't hurt you. वो तुम्हें hurt नहीं पहुँचाएगी, वो तुम्हें तुम्हारा कुछ नहीं करेगी. She talks about it, but talk never hurts. हाँ, वो बार बार बोलती है लेकिन talk never hurts. It never hurts except when she weeps also. वो जो बोलती हैं वो उससे कोई हर्ट नहीं होता लेकिन वो जब रोती हैं साथ साथ में तब हर्ट होता है. यू शुड नॉट बी अफ्रेड ऑफ हर. जिम, आई विल गिव यू वन ऑफ माई प्ले थिंग्स. सी, टॉम ऑफर्ड हिज प्ले थिंग टू जिम इफ ही वुड डू द पेंटिंग वर्क. सो ही ऑफर्ड जिम, ही वुड गिव हिम वन ऑफ हिज प्ले थिंग्स, हिज टॉयज. एंड आई विल शो यू माई फूट एंड सी माई फूट. I will show you where I hurt it. देखो मैं दिखाता हूँ कि मुझे कहाँ पर लगा है. उसे पैर में लगा था. यानी इमोशनली टॉम wants to get the help of Jim. Jim was only human. Human means इंसान. Jim भी एक इंसान था. क्या होता है इंसान की साइकोलॉजी क्या होती है. See, he took the plaything and he put his head down to look at the food. He took the plaything from Tom and he put his head down to look at the foot of Tom. In another moment, he was running down the street. But the next moment, he was running down the street. Yani, usne kya kiya? Tom se uski plaything bhi le li. Uske pair ko bhi dekha usne. Ki haan bhai hurt hua hai. Laga hai kuch. Then also, at next moment, he was running down the street. This is the human nature. And Jim was only human. कोई इंसान ही था, कोई भगवान नहीं था वो.
टॉम वॉज पेंटिंग एज फास्ट एज पॉसिबल, और टॉम है वो भी फटाफट से पेंटिंग करने लगा। एंड आंट पॉली वॉज रिटर्निंग टू द हाउस, और आंट पॉली है वो घर वापस आ रही थी। ओके, नाउ कैन यू इमेजिन व्हाई जिम रैन डाउन द स्ट्रीट एंड व्हाई टॉम स्टार्टेड पेंटिंग एज फास्ट एज पॉसिबल। येस, दे हैव सीन आंट पॉली एंड बिकॉज ऑफ हर अराइवल दे स्टार्टेड डूइंग देयर वर्क एज फास्ट एज पॉसिबल। हियर राइटर डज नॉट टेल अस वॉट हैपन दैट मेड जिम रन अवे एंड टॉम स्टार्ट पेंटिंग एज फास्ट एज पॉसिबल, बट वी कैन इमेजिन। The writer does tell us that Aunt Polly was returning to the house. That means Aunt Polly must have been outside with Jim and Tom. Jim or Tom ke saath Aunt Polly bahar thi. Okay, so can you imagine what happened when Aunt Polly was outside? Aunt Polly jab bahar thi, tab kya hua hoga? Kuch samajh mein aa raha hai? Sab apni apni tarah se jee rahe the, free the wo log, hai na? Tom bhi free tha. मन आया तो काम किया, मन आया तो नहीं किया। जिम भी फ्री था। ओके, वो हंसता हुआ हैप्पीली वो डोर्स एंटर गेट से बाहर आता है ना, वो देखकर लगता है कि वो एंजॉय कर रहा था। ओके, देन एक्टिविटी इज़ गिवन हियर, राइट योर आइडिया ऑफ व्हाट हैपेंड, दैट आई टोल्ड यू व्हाट हैपेंड। ओके, नाउ यू आर लर्निंग ऑनलाइन सो यू कैन नॉट शेयर योर आइडियाज़ विथ योर क्लासमेट्स, so leave it. Now activity 2, again part 2, same story. Tom kept working but soon he began to think of the fun planned for this day. Tom started working, Tom started painting the fence, but soon he began to think that he had planned for the day. He and Huck, see the next character, Huck. He and Huck had planned to race down to the river and go swimming. What he had planned with Huck, they would race down to the river and go swimming. His hands moved more slowly. Now after thinking all these things, his hands moved more slowly. Soon the other boys would come and laugh at him for working. He was thinking, and soon the other boys, they would also come and they would also laugh at him for working. From his pocket, he took everything that he owned. He had some things in his pocket and he took all those things from the pocket. He looked at it. There was nothing of real value. Okay, there was nothing that cost much. It was not enough to buy another boy's help. He could not buy another boy's help because he had nothing of real value. At this dark moment, a wonderful idea came to him. At this dark moment means a state of unhappiness, a state of disappointment. Wo disappointed tha na? Kyun disappointed tha? Because he was not enjoying his work. वो जो काम कर रहा था ना उसे वो एंजॉय नहीं कर रहा था, वो उसे एक बोझ लग रहा था, है ना? और वो क्या सोच रहा था, ही हैड प्लान्ड टू गो स्विमिंग विथ हक, सो ऑल दिस थिंग्स कवर्ड हिज माइंड एंड ही बिकम वेरी डिसअपॉइंटेड दैट इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर स्विमिंग ही वॉज पेंटिंग द फैंस एंड ऑल द अदर बॉयज दे वुड कम एंड लाफ एट हिम फॉर वर्किंग एंड thinking over all these things he became very disappointed and because of this disappointed it becomes the dark moment for him. At this dark moment a wonderful idea came to him and he was thinking over all these things and became disappointed. At that time only a wonderful idea came to him and it was like a great bright light. See कंपेरिजन, डार्क मोमेंट एंड ब्राइट लाइट, है ना? डिसअपॉइंटेड था, अनहैप्पी था और कुछ आइडिया आया और वो आइडिया उसके लिए क्या था?
बहुत ही एक लाइट की तरह था, एक उजाला लेकर आया था उसके लिए। ये स्टेट जो उसकी माइंड की जो स्टेट थी और डिसअपॉइंटमेंट की, उसमें एक उजाला, एक एक ब्राइटनेस उसे लेकर आया था। ओके एंड लेट्स सी व्हाट इज़ द आइडिया। ही टुक हिज ब्रश एंड वेंट क्वाइटली टू वर्क। आफ्टर गेटिंग द आइडिया ही टुक हिज ब्रश एंड ही वेंट क्वाइटली टू वर्क। बेन रोजर्स अनदर कैरेक्टर। बेन रोजर्स अपियर्ड सून। एट दैट टाइम बेन रोजर्स पास्ड फ्रॉम देयर। टॉम हैड बीन स्पेशली अफ्रेड ऑफ बेन्स लाफ, बिकॉज बेन है वो हमेशा हंसता था, मजाक उड़ाता था सबकी। एंड स्पेशली टॉम वॉज अफ्रेड ऑफ बेन्स लाफ। एंड वॉट काइंड ऑफ फेलो बेन इज। सी बेन वॉज ईटिंग एन एप्पल। वो बेन आ रहा था ना, बेन वॉज ईटिंग एन एप्पल। ऑल्सो एज ही वॉक्ड ही वॉज मेकिंग नॉइजेज लाइक दोज ऑफ अ बिग रिवर बोट। एंड ही वॉज मेकिंग नॉइजेज फ्रॉम हिज माउथ लाइक अ रिवर बोट। रिवर बोट होती है वो चलती है तो कैसी आवाज़ होती है, वैसी आवाज़ कर रहा था वो मुँह से। ही वुड शाउट लाउडली देन सम आफ्टर सम टाइम ही वुड शाउट लाउडली देन ही वुड से डिंग डोंग डोंग लाइक अ बैल। मीन्स ही वॉज मेकिंग नॉइजेज ऑफ रिवर बोट ऑफ अ बैल। देन ही वुड शाउट अगेन एंड से डिंग डोंग डोंग अगेन अगेन। फिर वापस से वो शाउट करेगा और बोलेगा डिंग डोंग डोंग अगेन लाइक अ बैल एंड मेक अदर स्ट्रेंज नॉइजेज। आप लोगों ने भी देखा होगा ना, कुछ बच्चों की हैबिट होती है ऐसी अलग अलग आवाज़ करने की मुँह से। ओके बट दैट इज़ द बैड मैनर। अगर आप लोगों में किसी में है तो छोड़ देना। ओके तो ये सारी चीज़ें वो बैन करता हुआ आ रहा था। ही वॉज द बोट एंड ही वॉज द कैप्टन ऑफ द बोट एंड ही वॉज द बोट बैल। मीन्स ही वॉज मेकिंग द नॉइजेज ऑफ द बोट, द कैप्टन ऑफ द बोट एंड द बोट बैल। बोट बैल की भी नॉइस होती है ना, वो सारी नॉइस वो अपने मुँह से कर रहा था। टर्न हर ही शाउटेड। नाउ ही बिहेव्स लाइक द कैप्टन ऑफ द बोट। जैसे बोट को टर्न करना होता है तो बोलते हैं टर्न हर ही शाउटेड। स्लो हर स्टॉप, स्लो करो स्टॉप करो, ये सारे कमांड्स दे रहा था लाइक अ कैप्टन ऑफ द बोट। ही मेड अ स्लो केयरफुल टर्न केम क्लोज बिसाइड टॉम एंड स्टॉप्ड। फिर अपने आप को स्लो किया, एक टर्न लिया एंड ही केम क्लोज बिसाइड टॉम एंड स्टॉप्ड देयर। टॉम कंटिन्यूड हिज पेंटिंग बट टॉम डिडंट नोटिस हिम। ही कंटिन्यूड हिज पेंटिंग, ही डिड नॉट लुक एट द बोट। He did not look at the boat. Look at the boat means कौन है यहाँ पर बोट? Ben. कौन है? Ben Rogers. Okay, यानी कि उसने बोट की तरफ नहीं देखा, मतलब किसकी तरफ नहीं देखा? Ben Rogers की तरह नहीं देखा। क्यों ऐसा लिखा है? He did not look at the boat because Ben was making the noises of boat also. Ben said, "Hello, you are in trouble." Ben ने उसको टॉम को काम करते हुए देखा तो उसने क्या बोला? हेलो आई थिंक यू आर इन ट्रबल, तुम कोई मुसीबत में हो। नो आंसर। बट टॉम डिंट रिप्लाई। टॉम मूव्ड हिज ब्रश जेंटली। इंस्टेड ऑफ रिप्लाइंग ही वॉज मूविंग हिज ब्रश जेंटली ऑन द फेंस एंड प्रिटेंडिंग टू लुक एट द रिजल्ट वेरी केयरफुली। वो ऐसे प्रिटेंड कर रहा था कि वो जो रिजल्ट आया उससे बहुत खुश है, जो पेंट उसने किया उसे वो बड़ा खुश है, ऐसे प्रिटेंड कर रहा था, ऐसा ढोंग कर रहा था वो। बेन केम नियरर। अगेन बेन केम नियरर टू टॉम। टॉम विस्ट फॉर द एप्पल। टॉम को अंदर से तो इच्छा हो रही थी एप्पल खाने की जो बेन खा रहा था वो। बट ही डिड नॉट टर्न फ्रॉम हिज वर्क। लेकिन उसने अपना काम नहीं छोड़ा। सी दिस आर द फैंस, दिस इज द फैंस। ओके और देखो ये टॉम के हाथ में एप्पल है ना, अरे सॉरी बेन के हाथ में एप्पल है ना, और टॉम के हाथ में देखो ये ब्रश है। ओके और ये उसका और डिप कर रहा है पेंट में। ओके सो और जब टॉम बेन ने ये सब बोला लेकिन वो उसने अपना काम कंटिन्यू रखा। बेन सेड हेलो यू मस्ट वर्क मस्ट यू। बेन ने कहा हेलो तुम्हें काम करना है ना। टॉम टर्न सडनली, ओ बेन इट्स यू इज इट, आई डिडंट सी यू। टॉम ने क्या कहा? अचानक से घूमते हुए ऐसे प्रिटेंड किया जैसे वो बहुत ही इन्वॉल्व था अपने काम में और उसने बेन को नोटिस ही नहीं किया। और फिर बाद में क्या, अरे बेन तुम हो, मैंने तुम्हें देखा ही नहीं। और जबकि
फैक्ट क्या है कि उसने बेन को देखा, बेन के हाथ में एप्पल भी देखा उसने और उसे खाना भी था, लेकिन वो प्रिटेंड कर रहा है कि उसने बेन को नहीं देखा। आई एम गोइंग स्विमिंग, आई एम, डू यू विश यू कुड गो विथ मी, मैं स्विमिंग जा रहा हूँ, तुम्हें आना है मेरे साथ, और वुड यू रादर वर्क, और तुम काम ही करोगे। टॉम सेड, व्हाट डू यू मीन वर्क, टॉम ने कहा, क्या कहा तुमने, क्या कहा, क्या मतलब है तुम्हारा, काम, ये मेरे लिए काम नहीं है, दैट इज़ वर्क। बेन ने कहा, तुम जो कर रहे हो वो काम है। टॉम रिटर्न टू हिज पेंटिंग, इट मे बी वर्क एंड इट मे नॉट बी। टॉम वापस से अपनी पेंटिंग कंटिन्यू किया उसने, और उसने क्या कहा, इट मे बी वर्क फॉर सम एल्स, सम अदर एल्स, बट इट मे नॉट बी फॉर मी, बट इट इज़ फाइन फॉर टॉम सॉयर, लेकिन वो टॉम सॉयर के लिए बिल्कुल ही फाइन, बहुत ही अच्छा काम है, मतलब हॉबी है उसकी, टॉम सॉयर के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। डू यू मीन दैट यू इन्जॉय इट, बेन पूछ रहा है, मीन्स इफ़ इट इज़ फाइन फॉर यू, इट मीन्स यू आर इन्जॉइंग इट, एन्जॉय इट, डज अ बॉय हैव अ चांस टू पेंट अ फेंस एवरी डे। अब वो क्या बोल रहा है टॉम, एन्जॉय की बात कर रहे हो क्या, किसी भी बॉय को ऐसा चांस मिलता है एवरी डे कि वो फेंस को पेंट करे। हियर वॉज अ न्यू आइडिया, और यहाँ पे नया आइडिया आया, क्या ये आइडिया था नया बेन उसका, टॉम का। बेन स्टॉप्ड ईटिंग हिज एप्पल, अब ये सुनकर बेन ने एप्पल जो खा रहा था ना वो स्टॉप हो गया। टॉम मूव्ड हिज ब्रश, स्टेप्ड अवे टू लुक एट द रिजल्ट। नाउ टॉम है वो भी बहुत ही होशियार था, उसने क्या देखा कि हाँ बेन अब मेरी बातों में फंस रहा है, तो उसने भी क्या किया, ब्रश घुमाया पेंट का, और फिर वापस से प्रिटेंड करने लगा, ढोंग करने लगा कि हाँ मैंने कितना अच्छा काम किया है, कितना जेंटली उसने काम किया। एडेड अ लिटिल पेंट हियर एंड देयर, जहाँ जहाँ थोड़ा कम ज़्यादा लगा पेंट वहाँ पे किया। स्टेप्ड अवे अगेन, फिर से थोड़ा दूर होकर पेंट को देखा। बेन वॉच्ड, एंड बेन वॉज वॉचिंग ऑल दिस थिंग्स, ही वॉज मोर एंड मोर इंटरेस्टेड, बेन है उसे और ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा था पेंटिंग में। Then he said, Tom, let me paint a little. फिर उसने कहा, Tom, please मुझे paint करने दो ना। See, पहले जो Tom है वो दूसरों से help मांग रहा था, कोई help नहीं कर रहा था, जबकि वो अपने पास जो चीज़ है वो देने को तैयार था, offer भी किया था जिम को, फिर भी उसने help नहीं की, है ना। फिर उसे idea आया, उसे क्या idea आया कि हाँ किसी की help लेनी हो तो क्या करना चाहिए, अपना काम बहुत अच्छे से करना चाहिए, है ना। अगर तुम अपने काम में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हो ना, तो आजू बाजू वाले लोग जो है ना, तुम्हारे आसपास वाले लोग, वो सब सोचेंगे हाँ कितना इंटरेस्टिंग वर्क है, चलो हम भी करते हैं। ओके, सो सेम थिंग हैपेंड विथ बेन, एंड ही ऑफर्ड हिज हेल्प टू पेंट द फेंस। टॉम थॉट, टॉम ने सोचा, पहले उसने ऑफर किया ना, तो टॉम ने सोचा, देन ही सेड, नो बेन, आंट पॉली वॉन्ट्स दिस फेंस टू बी परफेक्ट। उसने क्या कहा, नो बेन, आई डोंट वॉन्ट योर हेल्प, वाई, बिकॉज आंट पॉली वॉन्ट्स दिस फेंस टू बी परफेक्ट, एंड आई एम ओनली द पर्सन टू मेक दिस फेंस परफेक्ट। इफ़ इट वॉज द फेंस बिहाइंड द हाउस यू कुड हेल्प, अगर ये फेंस घर के पीछे होती ना तो तुम मदद कर सकते थे, यू कुड हेल्प, बट दिस फेंस बिसाइड द स्ट्रीट मस्ट बी डन वेरी केयरफुली, लेकिन ये फेंस है ना वो रास्ते पर पड़ती है, तो वो है वो बहुत ही केयरफुली करनी चाहिए। आप लोगों ने देखा होगा सबके घर के मेन डोर है ना वो ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, ड्राइंग रूम ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, और जबकि पीछे वाला रूम जो है या बेडरूम है या स्टोर रूम है वो इतने अट्रैक्टिव नहीं होते, क्योंकि वो ज़्यादा लोगों की नज़र में नहीं आते। ओके, तो जो चीज़ें लोगों की नज़र में आती वो बहुत ही अट्रैक्टिव होनी चाहिए, केयरफुल उसे हमें रखना चाहिए केयरफुली। व्हाट ही सेड, देयर इज़ नॉट वन बॉय इन अ थाउजेंड हु कैन डू इट वेल, and because the fence is facing the street so it must be done perfectly and there is not a boy in a thousand who can do it well, mere alawa aur koi boy nahi hai jo ye theek se kar sake. Oh Tom, let me try, to Ben ne kya kaha, use aur zyada curiosity hui hai na, to usne kya kaha, oh Tom let me try, are Tom mujhe try to karne do, only a little, thoda sa, I will be careful. टॉम, आई विल गिव यू पार्ट ऑफ माई एप्पल, उसने क्या कहा, देखो हेल्प भी मिल रही है एप्पल भी मिल रहा है ना, एक छोटा सा आइडिया आ गया माइंड में,
थोड़ी क्लेवरनेस उसने माइंड की दिखाई। और देखो पहले वो अपनी चीज़ भी दे रहा था और फिर भी उसे हेल्प नहीं मिली, और अभी हेल्प भी मिलेगी और वो सामने वाला उसे एप्पल देने के लिए भी तैयार है। बैन, नो बैन, आई एम अफ्रेड, नहीं बैन मैं तुम्हें ये काम नहीं दे सकता, मुझे डर लग रहा है कि तुम बिगाड़ दोगे। आई विल गिव यू ऑल ऑफ इट, सी, क्या बोला उसने बैन ने, अच्छा चलो ठीक है, थोड़ा सा पार्ट नहीं है एप्पल का, मैं तुम्हें पूरा एप्पल दे दूंगा। ओके, आई विल गिव यू ऑल ऑफ दिस एप्पल, बट प्लीज़ गिव मी द वर्क टू डू। टॉम गेव द ब्रश टू बैन स्लोली बट विथ जॉय इन हिज हार्ट। टॉम ने बैन को धीरे से ब्रश दे दिया। वो कैसे प्रिटेंड कर रहा था, टॉम कैसे प्रिटेंड कर रहा था बैन को ब्रश देने में, कि हाँ उसका मन नहीं है देने का, फिर भी बैन बोल रहा है इसलिए वो दे रहा है, बैन की इच्छा है करने की पेंटिंग इसलिए वो दे रहा है। लेकिन एक्चुअली में क्या था उसके मन में, उसे तो टॉम को तो बिल्कुल भी पेंटिंग पसंद ही नहीं था करना, उसे बहुत ही वो बोरिंग काम लग रहा था, है ना। पर उसको एक आइडिया आया माइंड में और उसने बहुत ही केयरफुली लोगों को दिखावा कर करके काम किया, तो लोग भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हुए और उन्होंने अपनी हेल्प भी ऑफ़र की और साथ में अपने पास जो चीज़ हैं वो भी ऑफ़र की, लाइक बैन। ओके, अभी आगे भी जैसे जैसे देखते जाएंगे वैसे वैसे देखते हैं और कौन कौन आते हैं, किस तरह से वो अपनी पूरी फैन से वो पेंट हो जाती है, कौन कौन करते हैं पेंट, या टॉम खुद करता है। ओके, दैट वी विल सी इन द नेक्स्ट पार्ट। आई होप यू एन्जॉयड दिस पार्ट ऑफ द स्टोरी एंड अंडरस्टूड ऑल द डिफिकल्ट वर्ड्स। द वर्ड्स आर ईजी एंड आई गेव यू द प्लॉट ऑफ द स्टोरी सो दैट इट इज़ ईजी to you for understanding. So go through line by line because this chapter needs your attention and comprehension. Now in this chapter you will not get any MCQ or any difficult word or any matching or question answer from the chapter's exercises. It will be from the extra part. Okay, most of the activities are done. Most of the activities are based on your comprehension. Okay, I will explain you everything in detail, but the only thing I need from you is your attention. So be attentive while watching to the video, while listening to me. Okay, and whatever your problems are, we can discuss in our online lecture. So go through the chapter and read it carefully, underline the hard words and try to understand the things. We will meet in next lecture with the remaining part. Till then, bye.